राम राम भाई सारे बहन हैं। तो आज चलते अपने खेत को लेकर एरा काटने के लिए और अपने ट्रैक्टर को एरा काट के आएंगे खेत में। तो चलते हैं, वीडियो में बने रहो आप और वीडियो को एंजॉय करो। चलते हैं खेत में और निकल चुके हैं घर से। इस तरफ का खेत यहाँ पे काट रहे हैं। और ये इधर से ये अपनी देवी माता जी का मंदिर है। माता जी का मंदिर ये अपना है। इसके सामने खेत अपना इस तरफ उधर से रास्ता है, उसमें से निकाल के आएंगे। ये माता जी का मंदिर अपना। लो भाई आ चुके खेत में और ट्रैक्टर लगा के खड़ा कर दिए। पाइप वगैरह लगा रहे हैं उसके अंदर, तो उनको उठा रहे हैं। तो तुमने चलो बैठ जाओ फिर। पाइप वगैरह उठा दिए। ये लास्ट का पाइप है, इसको उठा देते हैं। फिर उसके बाद इसमें बोएंगे खेत को। ये देखो ये एक इतना सा लाई दिया, एक इसको काटते हैं। ओके
खोट देख सकते हैं गाइस, ये हमारे खेत बनाया। ये मेरे को बोला वीडियो बना, ये वीडियो में मैंने ढंग से नहीं बनाई। इसने बाद में बोला कि तू जूम मत करना। अब मैं क्या करूँ, मैंने तो जूम नहीं करके, पहले तो हमने जूम कर लिया, अब हम जूम नहीं कर रहे। अभी कर रहा था पर हाथ आ गया कैमरे के आगे, ये वीडियो ख़राब हो चुकी है। ये देखो, ये एक टायर पे ट्रैक्टर घुमा के इधर लेके आया, यहाँ भी एक टायर पे घुमाएगा। आप देखना गाइस, देखना, ये एक टायर पे घुमा देगा ट्रैक्टर अपना। एक टायर पे क्या बोलता है, ये एवी ड्राइवर है। देखना, ये घुमा दिया, ये एक टायर पे घुमा दिया। यहाँ किसने देख सकते हैं, इसने एक टायर पे ट्रैक्टर घुमा चुका है। ये ले गया, वो कितनी खतरनाक धूल उठा रहा है, खा दिया।
देखिए कितनी धुंध, धूल देखो, देखिए कितनी धूल है यहाँ पे, धूल। वो दिख रहा है नहीं, ट्रैक्टर ही नहीं दिख रहा। अबे यार, अब दिख रहा, दिख गया, दिख गया, अब दिख गया। वो रहा, वो रहा शीशा। ओके, आपने अच्छा वाया से कंपनी आया। अब लेके आए, एक टायर पे घुमाया भी यार, आपने देखा क्या? यार मैंने नहीं देखा, अभी देखा यार, भूल गए अब देखना। साला भी एक टायर पे ट्रैक्टर घुमा के आया बेटा, समझ रहे कुछ आप? समझ गए? देखिए गाइस, वहाँ पे कटेली का पेड़ है, उसको ये उड़ाएगा। दिख रहा नहीं है साला। लो भाई, हो गया काम पूरा खेत का, और चलते हैं घर पे। अब घर पे चल रहे हैं, घर पे चल के मिलते हैं आपसे। और धूप इतनी तेज़ हो रही है कि हालत ख़राब हो गई, हाल बेहाल हो गया बहुत भयंकर। देखो बैक कर पे आकर दिखाता हूँ आपको, धूप कितनी हो रही है। देखो धूप हो रही है बहुत तगड़ी। और वो था अपना खेत, उधर छोटा सा दिख रहा, वो देखो हल्का सा दिख रहा, वो वहाँ पे खेत था अपना, उसको बोलते हैं। ये अपना पहाड़ है यहाँ पे, और खेत उधर अपने वो सामने जो सफ़ेद सगर दिख रहा है ना, तो चलो चलते हैं घर पे, और घर पे चल के मिलते हैं आपसे। लो भाई, घर पे आ चुके हैं, और अब कर देते हैं ट्रैक्टर खड़ा यहाँ पे छाँव में। ये लो जी, आ चुके घर पे, और हाल देखो मुँह के, धूप के अंदर बहुत हालत ख़राब हो गई। चलो अब ना धो के रेडी होते हैं, और आज की वीडियो को करते हैं यहाँ पे एंड। आप वीडियो पूरी देखना। चलो ठीक है।